फाइनली मेरे पास है एंटॉर्क और एक्सट्रीम मॉडल, और जिसमें IAG सिस्टम लगा होता है। इसमें आपको ना सेल्फ मिलेगा इसकी इस मॉडल में, और ना ही वन वे का कोई गियर मिलेगा। तो इसमें मैं एक चीज़ बताना चाह रहा था आपको, इसकी ऑयल की सप्लाई के बारे में। अभी 12,000 किलोमीटर में इस गाड़ी की क्रैंक ख़राब हो गई एंटॉर्क की। तो मुझे थोड़ी सी क्या चीज़ ख़राब लगी वो मैं बता देता हूँ। तो यहाँ से इसकी ऑयल की सप्लाई आती है, उस तरफ इसके ऑयल पम्प लगा रहता है, और यहाँ से आने के बाद इसके जो राइट साइड का चैम्बर होता है उसके अंदर जाती है। उसके अंदर से फिर एक यहाँ पे होल दिया रहता है, यहाँ से क्रैंक के बेरिंग में इसके लुब्रिकेंट होता है। होने के बाद दूसरी चीज़, एक यहाँ पे कंपनी ने छोटा सा जेट दिया है यहाँ पे होल, तो इससे पिस्टन के ऊपर और कनेक्टिंग रोड में ऑयलिंग होती है। और जो हमारा ऊपर की तरफ ऑयल चढ़ता है, तो यहाँ एक छोटा सा सुराख दिया है कंपनी ने, वो भी दिखाता हूँ। जो हमारा हेड तक ऑयल पहुँचता है, तो यहाँ पे एक छोटा सा सुराग है। तो मैं यही कहना चाह रहा था, मुझे जो थोड़ी सी एक इसकी ऑयल की सप्लाई में दिक्कत लगी गाड़ी की, तो वो इसलिए लगी क्योंकि ये कंपनी ने बहुत ही छोटे, इसमें आप देखो यहाँ पे इतना छोटा एक होल यहाँ दे रखा है, और एक इतना ही छोटा यहाँ दे रखा है। तो मेरा बताने का मतलब आप लोगों को यही था कि ये वाला तो फिर भी ठीक है, इसका यहाँ वाला ये तो काफ़ी बड़ा होल है। तो या तो यहाँ कंपनी को जेट देना चाहिए था, ताकि जेट से लुब्रिकेंट अच्छे से हो। इस होल जो होल है छोटा सा ये और ये वाला, तो ये होल मुझे बहुत ज़रूरत से ज़्यादा ही छोटे लगे इसमें। और या इसको भी थोड़ा सा या तो बड़ा होता, या कोई और सिस्टम इन्होंने यूज़ किया होता ऑयल के लिए। तो मुझे ये ऑयल के सिस्टम में एंटॉर्क में थोड़ी सी प्रॉब्लम लगी, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। क्या आपको भी ये लगती है तो कमेंट करके बताना। और बाकी मुझे थोड़ा सा यही लगा, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को बताया जाए। तो ये बहुत छोटा सा होल है, कभी भी ऑयल ख़राब होता है या ऑयल में थोड़ा सा भी कोई कचरा हो, तो ये जो होल है ये आसानी से ब्लॉक हो जाएगा। तो अभी तो मैंने हवा का एयर का प्रेशर मार के चेक किया, ये खुला है, मगर और ये भी बहुत आसानी से ब्लॉक हो सकता है। या तो कंपनी को यहाँ जेट यूज़ करने चाहिए थे, और शायद मुझे लग रहा है इसका रीज़न भी यही रहा होगा कि 12,000 किलोमीटर में इस गाड़ी का इंजन खुल गया। और नई स्कूटी है एंटॉर्क, आप देख लो, एक्सट्रीम मॉडल 125, और इसके पिस्टन भी ख़राब हुआ। जो गजन पिन होती है मैं आपको दिखाता हूँ उसको, इसके पिन भी बिल्कुल टाइट हुई थी, और क्रैंक भी इसकी ख़राब थी। तो जो ये जो पिन लगी है यहाँ, जो ऑयलिंग का काम करता है, तो वो सभी को पता आपको, ये जो चैम्बर लगा रहता है इसमें यहाँ और कंपनियाँ जेट दे के रखती हैं, पर इसमें जेट तो मुझे नहीं दिखा, ये छोटा सा होल दिखा। तो शायद इसमें लुब्रिकेंट की दिक्कत आ रही है, जो एंटॉर्क के इंजन इतनी जल्दी खुल रहे हैं। तो कंपनी को इस चीज़ पे थोड़ा ध्यान देना चाहिए। और आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो मुझे कमेंट करके बताना।